गाइस दुनिया में बहुत से वॉल्केनो हैं। वॉल्केनो के बारे में तो आप अच्छे से जानते ही होंगे। लेकिन गाइस क्या आप जानते हैं इंडोनेशिया में एक ऐसा वॉल्केनो है जिसका लावा नीले रंग का निकलता है। जी हाँ गाइस, कावा इजेन नाम का एक ऐसा वॉल्केनो है जिसका लावा नीले रंग का निकलता है और रात के समय भी एक अट्रैक्टिव सी लाइट इसके ऊपर चमकती रहती है, ब्लू कलर की। साइंटिस्ट के अकॉर्डिंग मानना है कि इसके भीतर सल्फ्यूरिक गैस है जो हर समय लावा के साथ जलती रहती है, इसलिए ऐसा होता है। लेकिन गाइस आपका क्या मानना है? चलिए कमेंट करके बताइए और चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।